मेरे पास इलेक्ट्रिक हीटर आया हुआ है जो सबसे कम प्राइस और काम करने वाली चीज। ये 300 रुपये भी चला सकते हो, 600 वाट भी चला सकते हो। ये सबसे हैवी ड्यूटी हीटर, ये चेक कर लो, ये घूमता भी है। ये ऐसा हीटर है जो कम खर्चे में सबसे हैवी ड्यूटी हीटर है। इसको रोशनाई कम है और हीट इसका सबसे ज्यादा है। इसमें काम ऑटोमेटिक गिर ऑटोमेटिक बंद हो जाता है, अपने टेम्परेचर आ जाते हैं, 35 तक ये जाता है। ये चेक कर लो, यानी अभी 18 है तो ये 18 पे आ गया है। हाँ जबरदस्त हो गया। अभी ये गर्म होता जाएगा, वो होता ऊपर जाएगा होता जाएगा। और 35 तक जाइए, कमरा गर्म हो जाए ऑटोमेटिक, इसका फिर वाट भी नीचे अच्छा आएगा। अच्छा, ये है ना, बराबर हो जाएगा टेम्परेचर तो ये बिजली का खर्चा इसका बिल्कुल कंट्रोल में रहेगा। खुद ही ऑटोमेटिक ऑफ ऑन होता जाएगा, आपकी बिजली का खर्चा कम होता जाएगा। ऐसी चीज आपको चेक कराऊंगा, ये चेक कर लेना दीप भाई, ये चेक कर लेना दीप भाई, ये चेक कर ले। मेरे पास ओरिजिनल रफ कंपनी का चूल्हा आया हुआ है, ओरिजिनल डेमो के साथ आपको मिलेगा। ये अभी मैं डेमो कर रहा हूँ नदीम भाई, चेक करो नदीम भाई, इसका सिर्फ वर्क है, अभी चेक कर। आपके सामने है। पूरे का हीटर आया हुआ है नदीम भाई, सबसे रीजनेबल प्राइस में। हम्म, इसमें खास बात क्या है आपको पता है नदीम भाई, इसमें काम है, इसमें अपना डिस्प्ले आता है, ये डिस्प्ले मजा भी है, आएगा इसको देखने में। ये डिस्प्ले है नदीम भाई। इसको आप जो अच्छा है नदीम भाई डबल पे चलाना है, सिंगल पे चलाना है, जिस पे आप चलाना है इस पे आप चला सकते हो, ठीक है ना। चूल्हे नदीम भाई मेरे पास आए हुए हैं नदीम भाई, इस चूल्हे 70 से 80 केजी वजन बर्दाश्त करते हैं। लोग गैस से भी काम करते हैं, साले में गैला गिरते, गीला कपड़ा मारो सफाई आसानी से होती है। 70 kg से ज्यादा वजन बर्दाश्त करेगा। प्रूफ अरुण नदीम भैया भाई, चैलेंज पे चैलेंज मैं दे रहे हैं। प्रूफ के साथ नदीम भाई आता हूँ। मेरे पास फिलिप्स कंपनी का एयर फ्रायर है जो बजट में भी सबसे कम हो। इधर से आप इसको ऑन कर लो, इधर से आप रेसिपी सेट करवा सकते हो। सही। ये भी मैंने गोश्त पे दबा दिया, 10 टेम्परेचर खुद ब खुद ले लगी, तो सिर्फ आपने ऑन करना है। 5 लीटर का, 6 लीटर का, 9.2 लीटर का, ये सारे के सारे हमारे पास अवेलेबल है। पूरे का हीटर मेरे पास आया हुआ है, स्प्लिट डिजाइन नदीम भाई। इसमें अपना टाइमर भी है, जब कमरा गर्म हो जाए ऑटोमेटिक इसका टाइम नीचे, टेम्परेचर नीचे जाएगा, वाट नीचे जाएगा। सिंगल पे चलाओगे 1250 हो जाएगा, डबल पे चलाओगे तो 2500 वाट है। इतनी गर्म हवा दे रहे हैं और ना, दूसरी बात जो मजा है आ रहा ना, है। इसमें हमने टाइमर भी है नदीम भाई, जैसे आप टाइम इसको ऑपरेट कर सकते हो। मेरे पास ये वाला अवेलेबल है, लेट फ्लेम कंपनी का ओरिजिनल तुर्की का है नदीम भाई। और ये आप खुद वजन कर लो कि आप व्यूअर्स को बता रहे कितना वजन होगा। ये तो आधा किलो से ज्यादा है। आधा किलो से ज्यादा है नदीम भाई। नदीम भाई एक चेक उसके बटन भी स्टील आती है, टाइम बर्दाश्त है, 55 गैस की सेविंग करते हैं, लो गैस पे काम करते हैं नदीम भाई। केटल जो है ना काम भी करे, अच्छे केटल है और प्राइस भी सबसे मुनासिब हो। सही तो ये फिलिप्स कंपनी का मेरे पास, इसकी सिर्फ लुक और फिनिशिंग चेक कर लो। सही। इसमें आप अंडे वगैरह भी उबाल सकते हो, सूप वगैरह भी कर सकते हो, हर चीज इसमें आप कर सकते हो। देगी बर्नर है, 120 से ऊपर केजी वजन बर्दाश्त करता है, स्क्रैच प्रूफ है, KGM कंपनी का है। इसका जो है ना नदीम भाई, ये बटन भी स्टील यार, ये भी स्टील है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं नदीम। आप देख रहे हैं अपडेट पाकिस्तान मार्केट यूट्यूब चैनल। आज वीडियो दोबारा से होगी इम्पोर्टेड इलेक्ट्रॉनिक्स। आज की वीडियो में आप देखने वाले हैं ये वाले एसी की तरह दिखने वाले, चलने वाले और एसी की तरह कम खर्चा इलेक्ट्रिक हीटर, रिमोट कंट्रोल टेम्परेचर वाला। और ये देखे भाई, इंसाफ करने वाला हीटर, और वो भी सिर्फ 450 वाट, 900 वाट का। और ये 300 150 वाट के हीटर आपको इंशाल्लाह वीडियो में देखने को मिलेंगे। डिलीवरी आपको ऑल पाकिस्तान मिलेगी। खान इलेक्ट्रॉनिक्स, ब्लॉक बी, पिराना मार्केट, कारखाना बाजार, पेशावर इनकी लोकेशन है। और ये टावर वाले हीटर जैसे भी चाहिए, वीडियो आप लोगों ने पूरी देखनी है। डिटेल वीडियो होगी, कैसे मिलेगा, कितने का मिलेगा, डिलीवरी ऑल पाकिस्तान। नंबर बता दो अपना। हमारा जो व्हाट्सएप का नंबर है 033 966 9322, हमारा व्हाट्सएप का ये नंबर। भाई का नंबर है। खान इलेक्ट्रॉनिक्स, ब्लॉक बी, पिराना मार्केट, कारखाना बाजार, पेशावर लोकेशन है। कैश ऑन डिलीवरी ऑल पाकिस्तान, एडवांस ऑल पाकिस्तान। लेकिन फर्क बता दो आप। जो एडवांस पेमेंट करे उसके लिए डिलीवरी फ्री है, और कैश ऑन डिलीवरी में डिलीवरी फ्री नहीं है। मगर जो आजकल जो छोटे हीटर है ना, उसमें कैश ऑन डिलीवरी नहीं होगी, साफ बात है। उसमें नहीं है। अरुण कह रहा है कि साफ बात कर रहा हूँ। रेट इंतहाई मुनासिब, डिलीवरी ऑल पाकिस्तान। पहले आप लोगों ने वीडियो देखनी है, उसके बाद आपने भाई से रब्ता करना है। इंशाल्लाह 2025 का पहला साल है, इंशाल्लाह ऐसा सेल लगाऊंगा, किसी ने भी अभी तक नहीं लगाया होगा। इस रेट इंशाल्लाह आपको दूंगा, चैलेंज है आप सबको। चैलेंज प्राइस दूंगा इंशाल्लाह। नदीम में मेरे पास इलेक्ट्रिक हीटर आया हुआ है जो सबसे कम प्राइस और काम करने वाली चीज। एप्पल। ये 300 और 600 वाट पे है नदीम भाई। सही। ये 300 पे भी चला सकते हो, 600 वाट भी चला सकते हो। ये सबसे हैवी ड्यूटी हीटर अगर आपको चाहिए, आपको उसको मिलेगा सिर्फ और सिर्फ 1300 रुपए में नदीम भाई। सही सिर्फ और सिर्फ 1300 रुपए में। अगर आप 300 पे चलाना चाहते हैं या 600 पे चलाना चाहते हैं, सही। इनका हीट भी सबसे बेस्ट है और काम भी सबसे बेस्ट करते हैं। सही हो गया। ठीक है। नेक्स्ट नदीम में अगर अच्छा वीवर, पता है इसकी लाइट कम है, हीट इसकी ज्यादा है। हीट ज्यादा है इतना नदीम भाई। मजा आ रहा है ना इसके सामने खड़े होने का, तो आप लोग ले जाओ इसको, यकीन आ जाएगा आपको। और दूसरी बात, सबसे जो बेस्ट है इसका इलेक्ट्रिक का खर्चा 300 वाट, यार बहुत कम है इतनी हीट में। नदीम भाई ये चेक कर, ये भी 300 600 वाट है। सिंगल पे चलाओगे 300, डबल पे चलाओगे तो 600 वाट हो जाएगा। 600 वाट हो इन जाएगा। हीटर को ये काम है नदीम भाई, इसका हीट अप का ज्यादा होता है और रोशनी कम होती है। रोशनी यानी बोर नहीं करेगी बोर आपको। नहीं करो, क्वालिटी सबसे बेस्ट हीटर है। सबसे बेस्ट है। मार्केट में चेक कर लो, पैनासोनिक और नेशनल में मार्के लगे होते हैं,
मगर जो ओरिजिनल है या हाई फ्लेम कंपनी का है, सही नेट पे सर्च कर लो, मुकम्मल डिटेल आपको मिल जाएगी। सही हो गया। अगर ये किसी को चाहिए आपको उसको मिलेगा सिर्फ और सिर्फ नदीम भाई 1500 रुपए में। 1500 रुपए का। 1500 रुपए का आपको उसको मिलेगा। ओके हो गया। ठीक है नदीम भाई। नेक्स्ट नदीम भाई ये चेक कर लो, मेरे पास सीको कंपनी का है वो है, मगर इससे भी अगर मैं साफ बात करूँ ना, इसकी हीट ज्यादा है। अच्छा हीट भी ज्यादा है, क्वालिटी में भी अच्छी है, रोशनाई भी कम। अरुण भाई कह रहे हैं अगर मेरी पसंद का होगा तो फिर ये वाला होगा। ये वाला होगा नदीम भाई। जबरदस्त हो ठीक है, गया। आप खुद हीट चेक कर लो क्या हीट दे रहा है क्या नहीं ये दे रहा। बाकी में इसमें कोई शक नहीं है। और और दूसरी मैं खुद भी बाइक से ले जाने वाला हूँ ये वाला हीटर, क्योंकि मुझे भी सर्दी लग रही है। जो मेरे पास हीटर है वो राड वाला है, वो इंतहाई बेकार है। यानी सर पे बोझ बन जाता है उसका। नदीम भाई मेरे पास हाई फ्लेम कंपनी का है, मुकम्मल जो है ना ये स्टैंड वाला है। ये भी सिंगल पे चलाओगे तो 300 वाट, डबल पे चलाओगे तो 600 वाट। ये आपको उसको मिलेगा फाइनल 2000 रुपये में मिलेगा। 2000 का। मार्केट में चेक कर लो इस हाई फ्लेम कंपनी का हीटर आपको मिल गया इस तरह, क्वालिटी किस तरह, फिनिशिंग। तो आज एक सौदा ने आपको फ्री दूंगा। अच्छा ये अरुण भाई की आपके साथ जुबान है नदीम। अरुण का चैलेंज है। ये मेरा चैलेंज है नदीम भाई। और ये नेक्स्ट नदीम भाई ये चेक कर लो, अगर किसको बड़े हाल के लिए चाहिए, दफ्तर वगैरह के लिए चाहिए, जिस चीज के लिए भी चाहिए नदीम भाई, ये मेरे पास चंद चंद पीछे ज्यादा नहीं है। अच्छा ये चेक कर लो, ये घूमता भी है। ये ऐसा हीटर है जो कम खर्चे में सबसे हैवी ड्यूटी हीटर है। कम इसका खर्चा। साइज जो है ना आम छोटा, तो इसका साइज ये बड़ा वाला आ रहा है। ठीक है सही नदीम भाई, ये चेक कर सकते हो। इसको रोशनाई कम है और हीट इसका सबसे ज्यादा है नदीम। सही। अगर ये किसको चाहिए आपको उसको मिलेगा एक बार चैलेंज प्राइस से, व्हाट्सएप पे 1 रुपए भी कम नहीं होगा। अच्छा पहले साल की पहली ऑफर नदीम भाई। अच्छा कोई रेट ये देगा तो कहीं 5,500 रुपए में आपको मिलेगा। 1 रुपए भी कम नहीं होगा भाई, एक चैलेंज रुपए दे भी रहे हैं कम आप नहीं सबको। होगा, 5,500 रुपए में आपको मिलेगा। कोई देकर तो दिखाई नहीं। लेकिन मेरे वीवर को मैं दे रहा हूँ चैलेंज के, हरून भाई से ये वाला हीटर आपने पैसे कम करके लेके जाना है, बस रेट नदीम कम भाई करके। तो यकीन चैलेंज करो। कबूल कर लो मेरे वीवर, वीडियो को शेयर करो और भाई से हीटर खरीदो। लेकिन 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 5500 से कम, चाहे 2 रुपए कम ना हो। नदीम भाई ये ऐसा हीटर का इस्तेमाल करोगे दुआई दोगे जो भी अरुण इस्तेमाल भाई करेगा। चाहे 2 रुपए कम हो, लेकिन मेरे वीवर आपसे कम करवाएंगे। आपका चैलेंज को इंशाल्लाह हम चैलेंज कर रहे हैं। नदीम भाई ये चेक कर लो, मेरे पास जो ईरान सॉरी पूरे का हीटर मेरे पास आया हुआ है, स्प्लिट डिजाइन। उसमें इसमें अभी ये स्विमिंग भी है नदीम भाई। इसमें आप ये मैंने डबल पे चला दी है, सिंगल पे आप चला अरुण सकते हो। भाई ये तो पहले शॉर्ट हो गई, तब ये है नदीम आपके भाई पास? 60 है मेरे पास, इस कलर में सिर्फ सिर्फ 6 पीस अवेलेबल है। सिर्फ 6 पीस है। और नहीं है, साफ बात कर रहे हो, 6 हम्म, पीस अवेलेबल। जिसको चाहिए मैंने वीडियो बनाई है, हम्म, अगर हुआ तो देंगे, ना हुआ तो फिर नहीं होगा। फिर नहीं होगा, जो पहले ठीक है। रास्ता करेगा जिसकी हाँ किस्मत में होगा। नदीम भाई इसमें अपना टाइमर भी है, ये जब कमरा गर्म हो जाए ऑटोमेटिक इसका टाइम नीचे, टेम्परेचर नीचे जाएगा, वाट नीचे जाएगा। यार सिंगल पे चलाओगे 1250 हो जाएगा, डबल पे इतनी चलाओगे तो 2500 वाट है। इतनी गर्म हवा दे रहे हैं ना, और दूसरी बात जो मजा है आ ना, रहा है। इसमें अपना टाइमर भी है नदीम भाई, जैसे आप टाइम इसको अपडेट कर सकते हो। यानी टाइम दे दो उसी टाइम ये खुद ऑफ हो और जाएगा। नदीम भाई इसमें साफ बात कह रहा हूँ, ये आप 4 घंटे चलाओ, 4 घंटे के बाद इसको थोड़ा आराम दो, सही फिर 4 घंटे के बाद फिर 1 घंटा इसका आराम दो, या आधा घंटा ये ठंडा हो जाए इसके लिमिट। सही। फिर 4 घंटे चलो, इसके फिर कोई इशू नहीं। अगर आप इसको मुसलसल चलाते हो, साफ बात करो, इसमें जो है ना खराब नहीं होता। ये जो इसका जो ये है ना, ये थोड़ा टेढ़ा हो जाता है। यानी इतनी हीट होगी कि ये जो है ना प्लास्टिक के हैं। हाँ ये अच्छा इसका तो कोई इशू नहीं है, इसको तो निकाल के फेंक दो फिर भी हाँ काम करेगा। फिर भी तो खराब हो जाए क्या है ये नाव? ना, ये ना हो। एक बंदे को मैंने फिर भी एक बंदे ने मुझे सिर्फ इसकी शिकायत की है, साफ बात। सही हो गया। तो उसने कहा कि मैंने उतार दिया, मैंने उसको नया पीस यानी ये भिजवा दिया। शिकायत नहीं है, इसका ये प्रूफ है कि इसकी हीट ज्यादा है, इसकी हीट ज्यादा है इसलिए तो ये प्लास्टिक जल जाता है। हाँ प्लास्टिक जल जाते जबरदस्त हैं हो गया। पूरे दिन। आपने साहब भाई इसको चलाओ, मगर इसे कम से कम इसको आराम देना ब्रेक दो। चाहिए। हाँ कुछ कितने ना का कुछ ब्रेक मिलेगा? दो। नदीम भाई पहले 16 का बताया ना, कितने डिस्काउंट करूं? जितना कर सकते हो यार मेरे व्यूवर के लिए। नदीम भाई 15.5 नहीं, 15 भी नहीं, 14.5 भी नहीं, 14 भी नहीं, 14,000 रुपये आपको लगा दिया। 14,000। 14,000, 2,000 रुपये डिस्काउंट नहीं साल के फिर दे। मगर जिसने लिए वो कॉल करेगा कि अरुण भैया ने तो मुझे महंगा दिया, वीडियो में सस्ता। दोबारा ले ले। नदीम भाई दूसरी बार हमने जो है इसका मुनाफा खत्म करवा दिया। साल का एंड, साल का शुरू होने वाला है, तो हमने इसमें ऑफर लगा जबरदस्त, दिया। यानी नए साल का नया सेल। पूरे कई आए हुए नदीम भाई सबसे रीजनेबल प्राइस में। हम्म, इसमें खास बात क्या है आपको पता है नदीम भाई, इसमें काम है, इसमें अपना डिस्प्ले आता है। अच्छा डिस्प्ले डिस्प्ले। नदीम भाई इसका ये चेक करो, इसका ये डिस्प्ले मजा है। भी आएगा इसको देखने में। ये डिस्प्ले है नदीम भाई, इसको आप जो है अच्छा नदीम भाई डबल पे चलाना है, सिंगल पे चलाना है, जिस पे आप चलाना है इस पे आप चला सकते हो। ठीक है ना। सही हो गया। इसका डिस्प्ले भी इस तरह आता है नदीम भाई, ये मेन वाला आता है। अगर ये ओके किसको चाहिए नदीम भाई, ये आपके उसको मिलेगा सिर्फ 7,500 रुपए में।
7,500 में सिर्फ मेरे व्यूअर के लिए। आपके किसने अगर रेट दिया हो तो कमेंट में बता दे कि अरुण भाई आपसे कम रेट एक बंदे ने दिया। अरुण भाई मुझे ये फरमान 500 आपको जो है ना, 500 इजाफी इतने बुरे लगते हैं ना। 8,500, 7,500, ये 500 यार मुझे बहुत बुरे चलो लगते हैं। 8 कर लेते हैं ना, मगर 8 भी नहीं 7,000 करवा दिया यार बस। 7,000 करवा आपके दिया। उसके 7,000 मगर इसमें अभी डिस्काउंट नहीं होगा, इसमें साफ बात डिस्काउंट तो। नहीं है। 7,000 में आपके लिए स्पेशल डिस्काउंट अच्छा वीवर, कोई 500 देकर तो गए। 500 मैंने कर दिए। बाकी आप लोग समझ जाओ कि मैं क्या इशारा आपको देने वाला हूँ, बाकी आप लोगों का काम है। ओके, अच्छा इसके बाद अरुण भाई। नेक्स्ट नदीम भाई, ये हीटर मेरे पास शॉर्ट हो गई थी, साफ बात। ओके, जिसके पास भी है वो कमेंट करके बताइए यार हरून भाई ने ये मुझे कैसा हीटर दिया कैसा नहीं दिया। सही हो गया। ये नदीम भाई जिस तरह इसमें फंक्शन नहीं, इस तरह इसमें भी फंक्शन आते हैं। सही हो गया। इसमें काम ऑटोमेटिक गिर जाए, ऑटोमेटिक बंद हो जाता है, अपने टेम्परेचर आ जाते हैं सही हो 35 गया। तक ये जाता है, ये चेक कर लो 35 तक। अभी मैं इसमें 35 को सेट करूंगा, ये अपने कमरे के मुताबिक अभी 19 पे आ जाएगा, ये चेक कर लो। ये अभी 18 पे आ गया। ठीक सही। है ना, जब कम जितना इसका टेम्परेचर ज्यादा हो जाएगा, इसका ये आपको चेक करेगा इसका टेम्परेचर ऊपर यानी जा रहा है। अभी 18 है तो ये 18 पे आ गया है। हाँ, जबरदस्त हो गया। अभी ये गर्म होता जाएगा, वो होता ऊपर जाएगा होता जाएगा। और 35 तक जाइए, कमरा गर्म हो जाए ऑटोमेटिक इसका फिर वार्ड भी नीचे अच्छा आएगा। अच्छा, ये है ना। अरुण भाई समझ रहा है यार, दूसरी बात जो है ना, ये चेक इसका एलिमेंट में सबसे बड़ा वाला था कितनी इसका। गर्म हवा दे हाँ, रहे हैं ना ये वीवर। स्विमिंग भी है, ये बहुत ही घूमता भी है, कमाल गर्म हवा दे रहा है। ये पता है इसमें टेम्परेचर है, मैं बाइक की बात काट रहा हूँ। टेम्परेचर है मतलब कि ये जब बराबर हो जाएगा टेम्परेचर, तो ये बिजली का खर्चा इसका बिल्कुल कंट्रोल में रहेगा। खुद ही ऑटोमेटिक ऑफ ऑन होता जाएगा। आपकी बिजली का खर्चा कम होता जाएगा। कोरिया का लाट है, डिलीवरी आल पाकिस्तान है। मिलेगा कितने का? नदीम भाई पिछली वीडियो में हमने 12.5 का बताया था, ओके, आपके उसके लिए 2,000 रुपये डिस्काउंट 10,500 में लगाऊं। 10,500। अरुण साढ़े भाई अभी अभी मैंने आपसे बोला कि ये 500 मुझे बहुत बुरे लगते हैं। अच्छा नदीम भाई, ये 500 और भी छोड़ लिया, 2,500 रुपये डिस्काउंट इस सीटर में दे रहा हूँ। दूसरी बात इसमें अपना टाइमर भी है, टाइम दे दो ऑटोमेटिक खुद ब खुद बंद होगा। ओके, ये काम इसके साथ अपना रिमोट भी आता है। उससे तो बेगम हो जाओ। मेरे व्यूअर को मैंने बता दिया कि ये सबसे बेस्ट है, ब्लोअर वाला है, टेम्परेचर वाला है, कम खर्चे वाला है, उसकी आप टेंशन ना लो। अगर मैंने हीटर बता किसको दिया है। चाहिए यार हारून भाई, मुझे हीटर चाहिए बहुत सर्दी। अब इसमें खास बात क्या है, जलने का कोई खतरा नहीं, जब एलिमेंट जब ठंडा हो 30 सेकंड के बाद ऑटोमेटिक बंद हो। जबरदस्त हो गया। ओके, नेक्स्ट नदीम में मेरे पास फिलिप्स कंपनी का एयर फायर है, जो बजट में भी सबसे कम हो, जिसका बजट नहीं हो। सही। एयर फायर चाहिए, अच्छी क्वालिटी चेक का चाहिए, फंक्शन इसको लेटेस्ट हो। मेरे पास आ गए नदीम भाई ओरिजिनल फिलिप्स का 5 लीटर का, जो ओरिजिनल होगा ये 3 प्लग का होगा, ठीक है सही हो ना। गया। अभी टाइम शॉर्ट है, डेमो नहीं दे सकते, वरना अगली दफा इंशाल्लाह इसको डेमो भी देंगे। अगली दफा भाई डेमो भी देगा। नदीम भाई ये चेक कर लो, इधर से आप इसको ऑन कर लो, इधर से आप रेसिपी सेट करवा सकते हो। सही। ये भी मैंने गोश्त पे दबाई है, 10 टेम्परेचर खुद ब खुद नहीं लगी, तो सिर्फ आपने ऑन करना है। सही। लेटेस्ट मॉडल में मुकम्मल स्टिक आते हैं, प्राइस भी कम हो, लेटेस्ट मॉडल हो और सबसे अच्छा काम करते हो, ये वाला है। अच्छा 5 लीटर का, 6 लीटर का, 9.2 लीटर का, ये सारे के सारे हमारे पास अवेलेबल है। अच्छा वीवर, मैं आपको बताना चाहता हूँ, क्योंकि हारून भाई आप इसको देखोगे तो आपको ये बच्चा लग रहा है, लेकिन ये बच्चा नहीं है। इसके पीछे पूरी फैमिली है, माशाल्लाह होल सेलर है। मैं ये कह सकता हूँ, बल्कि चैलेंज दे रहा हूँ कि कारखानों में एयर फ्रायर, माइक्रो ओवन, वैक्यूम क्लीनर और कुछ ऐसे जूसर मशीन है कि वो भाई खुद इंपोर्ट करवाता है। पूरा कारखानों इससे लेके जाता है, बल्कि कारखानों से बाहर भी लोग लेके जाते हैं। दूसरी मतलब बात ये होल सेलर है, इसकी नदीम उम्र भाई, पे ना जाओ। नेक्स्ट पिछली वीडियो में हमने वैक्यूम नहीं कहे थे, लेकिन अगर वैक्यूम आजकल शॉर्ट है, शार्ट है। बिल्कुल नहीं यार। ये है इंपोर्टर है खुद यार, जो इससे आप इम्पोर्टेड का डिलीवरी माल जो करवा सकते वैक्यूम हो। इम्पोर्टेड वैक्यूम आते हैं, यकीन करो इतना बिका है ना, लोग इतने वो चेक कराया ना, जिसको भी दिया वो कह रहे कि पड़ोसों की बता रहे कि यार अच्छा वैक्यूम, वो कॉल करे कि वैक्यूम में अगर अभी यकीन आपकी करो लोग अपनी, मांग रहे हैं, मगर अभी नहीं है। अगर आप दुकानदार है तो तब भी आप भाई से रब्ता करो, बिल्कुल अच्छे खासे आपको भाई उसमें मार्जिन देगा। इंशाल्लाह इंशाल्लाह। नदीम जबरदस्त। भाई ये किसको चाहिए आपके और उसको मिलेगा 15 में। ओके, 6 लीटर किसको चाहिए आपको, उसको मिलेगा 18,500 रुपए में। सही। 9.2 लीटर चाहिए, 9.2 एक मार्केट में आप चेक कर ले, 2930 से कम में नहीं मिलेगा, 23,000 रुपए में आपके व्यूअर्स के लगेगा। मिलेगा। 23,000 रुपए में अगर आपको उसका समझ नहीं है मिलेगा। तो फिर भाई का व्हाट्सएप नंबर आपको शो हो रहा है, उस पे आ जाए भाई, आपको उसी नदीम भाई टाइम डिटेल देगा। अक्सर जो लोग हैं होते हैं ना नदीम भाई, वो कॉल करते हैं यार, कॉल इस वजह से ना किया करो कि हमारे पास और भी कस्टमर होते हैं, वो भी वॉइस में मांगते रहते हैं। सही। इधर भी कस्टमर होते हैं, उधर भी कस्टमर कॉल करे, तो हम अक्सर कस्टमर खफा होते हैं कि आपको यार उन्हें जवाब कॉल दे दिया जाएगा, व्हाट्सएप पे आप वॉइस मैसेज करो, उस टाइम ही आपको जवाब मिलेगा। लेकिन कॉल ना करें। हाँ, सिर्फ कॉल कॉल ना से करें। यार सारे हाँ, परेशान है। बस एक चीज, अगर कोई चीज पसंद आती है ना, अगर आपको अगर कोई चीज पसंद आ गई,
स्क्रीनशॉट भी जो वॉइस मैसेज को बिल्कुल आपको रिप्लाई मिलेगा। ये 5 मिनट के तरीका अंदर यही अंदर है। आपको रिप्लाई मिलेगा। ये नहीं है कि हेलो हाय कैसे हो ठीक हो हाँ, अरुण भाई, ये नहीं। वॉइस मैसेज सिर्फ करो। आपको ये चाहिए तो स्क्रीनशॉट ले लो, भिजवा दो भाई को, भाई अरुण भाई मुझे ये पसंद आ गया, आपको मैंने वीडियो देखी है नदीम भाई हाँ, की, ये मुझे पिक्चर कितने का वीडियो मिलेगा, वगैरह भी जो पिक्चर भिजवा दो। कितना आप डिस्काउंट कर सकते हो मेरे लिए, नदीम, तो वो हाँ फिर भैया आपको बता दो ये बता। तरीका होता है हाँ ऑर्डर देने का। नदीम भैया मेरे पास यूनिक अपनी गाड़ी मशीन है। नदीम, पिछली वीडियो में अल्हम्दुलिल्लाह मैंने बहुत पीस बेचे, लोग इससे बहुत रिकमेंडेड हुए हैं। इसमें काम है अपना टाइमर है, टाइम देना ऑटोमेटिक ये खुद ब खुद बंद हो जाएगा। दूसरी बात इसमें काम है, अभी तक इसमें किसी में भी टाइमर नहीं आया। अच्छा, वाहिद ये है कि इसमें टाइम है, ये मुकम्मल स्टील का आता है, पहली दफा टाइमिंग वाला। हाँ डिजिटल है नदीम भाई, इसमें डिजिटल आप हर चीज शो करवा सकते हो। सही। यूनि में ये सबसे छोटा सा है, यूनि में जो पानी ट्रे से पानी ट्रे से बड़ा नहीं आता। अच्छा, और कंपनियों में चाहिए नदीम में मेरे पास इसमें आज का अभी इसके बाद आ रहा है इंजिलोना का। जिलोनो ब्रांड है यार, इंजिलोना ब्रांड में मेरे ब्रांड पास इंशाल्लाह पहुंच जाएगा हफ्ते 2 हफ्ते में। वो भी फिर आपको चेक कराऊंगा। ये अगर किसी को चाहिए नदीम में, एक ये है एक ये 3 in 1 किसी को चाहिए आपको उसको मिलेगा 17,500 में मिलेगा। किसी को बड़ा साइज चाहिए नदीम भाई, इसको कमजोर चाहिए वो भी हमारे पास अवेलेबल है, ओके हर हो किस्म गया, का अवेलेबल। जबरदस्त हो गया। पाकिस्तानी चाहिए अब्दुल्ला का, वो भी अवेलेबल है, वो भी बड़ा बेस्ट है, वो भी अवेलेबल है, बेस्ट है, काम जबरदस्त है। करेगा। अच्छा ये बॉस का चॉपर, नदीम भाई इसके साथ एक, इसके ब्लेड आप चेक करो, ध्यान कर नदीम भाई ये खराब चेक ना कर कर ले, दे आपको। ब्रास का ब्लेड है, एक चाहिए आते चाहिए 12 ब्लेड इसके ओके, साथ 5 लीटर की कैपेसिटी है। किसी को छोटा से चाहिए, जो चीज भी चाहिए नदीम मैं तो आपको सिर्फ सैंपल चेक करा रहा हूँ। सही, जो चीज किसी को चाहिए स्क्रीनशॉट भी जो हर चीज आपको मिलेगी, सब मिलेगा ठीक यार। है। ये भाई चेक के कर पास सकते ये हो, सारे चॉपर हैं आपके हर साथ किस्म नजर आ का रहे हैं, नदीम भाई और चीज ये तो आपको सिर्फ मिलेगी। डिस्प्ले हैं, इसका डिस्प्ले जो हाँ गोदाम है ना नदीम, वो कभी इंशाल्लाह हम दिखाएंगे नदीम जिंदगी भाई रही ये तो। चेक कर लो 6 और 6 बार आते हैं, ये ओके, आपको उसको मिलेगा नदीम भाई 6.5 बताने वाला था, मगर 6 फुल एंड फाइनल आपको मिलेगा 6.5, नदीम भाई। आपको पता है कि मैंने 500 उड़ा के रख देने हैं। हाँ नदीम भाई 6 आपको फुल एंड फाइनल ये आपको 500 मिलेगा। फिगर से मुझे चिढ़ है यार, मैं नहीं मानता 500 नदीम भाई को। दूसरी बार केटल जो है ना काम भी करे, अच्छे केटल ले और प्राइस भी सबसे मुनासिब हो। सही, तो ये फिनिश कंपनी का मेरे पास, की सिर्फ लुक और फिनिशिंग चेक कर लो। सही, इसमें आप अंडे वगैरह भी उबाल सकते हो, सूप वगैरह भी कर सकते हो, हर चीज इसमें आप कर सकते हो। सही, अगर ये किसी को चाहिए आपको उसको मिलेगा नदीम भाई सिर्फ और सिर्फ नदीम भाई मिल 2500 रुपए जाएगा में। नदीम भाई 2500। पानी वाला राड मार्केट में आजकल शार्ट है, ये नहीं है, ओरिजिनल चाइना का साफ बात शार्ट है, लोकल में भी नहीं लाता। सही, साफ बात लोकल की नदीम भाई, अगर किसी को लोकल चाहिए ना तो चैलेंज प्राइस बता दो लोकल, उसकी मैं जिम्मेदारी नहीं लूंगा, 350 रुपए में आपको लगेगा चैलेंज प्राइस, चैलेंज प्राइस लोकल। लेकिन अगर जिम्मेदारी नहीं होगी, जिम्मेदारी नहीं, करंट लगेगा ओरिजिनल के भी उसमें। मैं व्यूवर्स को 2 निशाने बताता हूँ नदीम भाई, इधर आ जाए नदीम भाई। पहले निशान तो है ये तार पे जो है ना इसकी इधर लिखाई होगी, सही, ओरिजिनल पे। ओरिजिनल पे है। अगर ये लिखाई हुई समझे हमने ओरिजिनल चीज, ये लिखाई नहीं समझे हमने लोकल चीज ले ली। ये इसका सरामिक का आएगा, अच्छा, लोकल जो है ना वो स्टील का आएगा, जो स्टील बड़े टाइप वाला का, ये होगा। सिल्वर टाइप का है। ये सिल्वर टाइप का है, जिसको जो स्विच है ना वो ऐसा वाला आएगा, इसके अंदर जो है ना ये चीजें लिखी होगी, ये चेक कर अच्छा, सकते ये हो। अगर ये चीजें ना लिखी हुई समझे आपने लोकल चीज ले ली, 1 रुपए भी कम नहीं, 1000 से 10 रुपए भी कम नहीं, 1000 से 10 रुपए भी 10 कम रुपए भी नहीं है। कम नहीं, ओरिजिनल तो चाइना मेरे का। व्यूवर हरून भाई चैलेंज कर रहे हैं, और मैं आपको कह रहा हूँ कि हरून भाई का चैलेंज आपने कबूल करना है। ऐसी चीज आपको चेक कराऊंगा, ये चेक कर लेना दीप भाई, ये चेक कर लेना दीप भाई, ये चेक कर ले। मेरे पास ओरिजिनल रफ कंपनी का चूल्हा आया हुआ है। ओरिजिनल कलर आपको कौन सा चाहिए? 1 2 3 4 5 मिल जाएंगे। जो कलर चाहिए मिल जाएगा। अच्छा, मगर अगर मैं आपको प्राइस की बात करूं, क्वालिटी की बात अच्छा करूं, भाई के पास तो माल आ गया है, क्वालिटी की बात कार्टन पे करूं, कार्टन। प्राइस की बात करूं तो इंशाल्लाह मुझसे कोई भी सस्ता नहीं देगा। अच्छा, लोग कहते कि अरुण भाई सस्ता प्राइस बताए थे, लोग कहते कि ये लोकल को लोकल चीज नहीं दूंगा, डेमो के साथ आपको मिलेगा। ये अभी मैं डेमो कर रहा हूँ नदीम भाई, ये चेक कर सकते हो, इधर आज व्यूवर को चेक करा दे कितनी जल्दी पानी ये गर्म कर रहा है, ये बबल बनना हो गए शुरू हो गए। अभी अभी तो रखा ही नहीं है, 2 मिनट भी नहीं टाइम हुए, दे दो 1 मिनट भी नहीं। ऑटोमेटिक खुद ब खुद बंद हो जाएगा। रफ कंपनी का है, आपके ख्याल से कितना प्राइस होगा? मैं आप बता दो नदीम भाई। मैं तो चाहता हूँ कि आप मेरे व्यूवर को 2000 का जवाब दे दोगे फिर। नदीम भाई जो जिसकी प्राइस है उतना प्राइस अच्छा, लाहौरी जो आजकल बिक रहा है, लाहौरी वो 6000 तक बिक जाता है, लाहौरी फिटेड में। लाहौरी फिट जो हाँ, 6000 तक बेच रहे हैं। 6000, 5000, रफ ये 5,500, 6,000, 5800 इस तरह का। रफ कंपनी का है, रफ ओके, कंपनी का ओके। ओरिजिनल रफ, इसकी जिम्मेदारी हुई कि ओरिजिनल चाइना का होगा। चाइना तो बेस्ट है कंपनी ना, कंपनी जो है ना जर्मनी की है, साहबाद का। अभी से चेक कर लो नदीम भाई, बबल बन गए ये हैं अभी। बबल बनना शुरू हो गए से, ठीक है ओके, नदीम भाई। ये किसी को चाहिए ना जिम्मेदारी के साथ, अगर खाना वगैरह नहीं पकाया ना तो इसका जिम्मेदार कितना रेट? 5,500 में आपको उसको मिलेगा। कोई देकर तो सही कह रहे हैं सही कह रहा हूँ अरुण भाई, दोबारा बोल दे। 5,500। 5,500 में जिम्मेदारी के साथ, अगर काम ना किया मेरी चीजें वापस लाओ ना, पैसे दूंगा ना। वीवर ये वाला क्लिप आप लोगों ने रिकॉर्ड करके रखना है और कमेंट्स करने के, अरुण भाई आपने ये चैलेंज दिया था, दे दो हमें इस रेट पे। अगर ये
मुकम्मल बॉल होता पूरा, तो ये पानी अब तक उबल चुका होता। लेकिन ये बॉल चेक आपको करो। पता है इसका जो बेस है वो 3 इंच का है या 4 इंच भी नहीं है, तो इसलिए ये टाइम लेगा। अगर ये बॉल नहीं, पूरा होता, अभी ये चेक करो दी, मैं भी धुआं चेक करो, अभी तो ऐसे है, आराम आराम अभी से तो निकल रहा है। है, लेकिन मैं कहता हूँ अगर ये बॉल होता तो ये पक्का ये उबल आराम उबल से गया होता। उबल गया होता। आपके सामने ये हो गया। आपके जो सामने। 5,500 भाई ने रेट दिया है, इससे कम रेट मुझे नहीं मिला चूल्हे का, नदीम मैं भाई सच यकीन कह करो, रहा ये हूँ। ग्रुप में मैंने इसका पिक्चर वगैरह सेंड करवाया, वो बंद नहीं हुए, मैंने मुझे ग्रुप से ही निकाल दिया। अच्छा। उसने कहा यार ये क्या चीज बेच रहे हो। मैं खुद यहाँ पे वो कह रहे कि मैं 6.5 7 का बेच रहा हूँ, आप 5.5 का दे रहे अच्छा हो। हाँ, पता है इनका इसने अपना मुझे ग्रुप रिमूव बना हुआ करवा है, दिया। बिजनेस ग्रुप है, ये जो दुकानदार हजरात है तो कह रहे हैं मुझे निकाल दिया ग्रुप से। अब ये चेक करो नदीम भाई, इसका सिर्फ वर्क में भी चेक करो। आपके सामने है। अच्छा वीवर, रिकमेंडेड नहीं है, ले लो। रिकमेंडेड अलग चीज होती है, ले लो, जबरदस्ती है कि ले लो। 5,500 में यकीन करो कुछ भी नहीं है, ये वाला चूल्हा आपको मिल रहा है। नदीम भाई तो किसने दे रहे हो तो मैं फ्री दूंगा। वॉशिंग मशीन आए हुए, फोल्डेबल वॉशिंग मशीन, ओके, अल्हम्दुलिल्लाह मेरे पास नदीम भाई अपना ही पॉइंट है। जितने पीस बेचे अल्हम्दुलिल्लाह, आपने ज्यादा से ज्यादा चंद पीस से ज्यादा नहीं है, 500 पीस मंगवाए थे, खत्म अल्हम्दुलिल्लाह हो गए। सारे फेंक गए। जितने सारे भी बिक गए। कारखानों में आप लोगों ने लिया ना, वो सारे बाई के हाथों के हैं। दूसरी बात जो है नदीम भाई, इसमें फोल्ड भी हो जाते, ये साफ बात कह रहा हूँ। 1 साल से लेकर 3 से 4 साल तक बचते इससे कपड़े धो सकते हो। सही। अंडरवेयर वगैरह हो गया, मोजे वगैरह हो गए, ये आराम से इसमें आप धो आराम सकते से हैं। हल्के ठीक काम है। के लिए। हल्के काम के लिए किसी को चाहिए नदीम भाई, सर्दी में आप बाहर नहीं जा सकते, इसमें आप कमरे के अंदर ही इसको धो सकते पता है खूबी क्या है, वो अरुण भाई आपको नहीं बता रहे, ये ईसी डीसी है, हो। इसको हाँ। आप बैटरी से भी चला सकते हो। बैटरी से नदीम अपने भाई साथ मगर ले जाओ 220 गाड़ी। पे काम करते हैं, साफ बात, 12 वाट पे काम 220 नहीं से करते। पता है हारून भाई, साफ बात ना करो, मुझे चैलेंज ना करो। मेरा मैं पता है मैं इलेक्ट्रिशियन हूँ। ये हाँ तार अगर आपने काट लिया है ना, काट लिया है, हाँ इसका अपना लीड मिलता है हाँ 12 वोल्ट डीसी का। हाँ। तो रेड रेड पे लगाओ और ब्लैक ब्लैक पे लगाओ बैटरी को, तो ये जो है ना 12 वोल्ट है यार, ये नदीम पता भाई है। साफ ये बात, मैंने कभी इस्तेमाल नहीं ये किया दो मैंने। सौ नहीं, साफ मैं बता रहा हूँ ना, ये 12 वोल्ट है पता है। ये 12 वोल्ट चार्जर है, ये 220 को बना रहे हैं 12 वोल्ट में। अच्छा इसको आप डायरेक्ट 12 वोल्ट से ऑन कर नदीम सकते भाई, हो। मैंने कभी ऐसा बना, आप इलेक्ट्रिशियन हो, आपको मुझे समझ पता आते है, हैं, मुझे कभी मैं समझ समझ कंफर्म नहीं। नहीं हूँ, मैं 120% कंफर्म हूँ कि ये 12 वोल्ट है। ठीक है नदीम भाई, ओके। ये किसी को चाहिए आपके और उसको मिलेगा नदीम भाई 5.5 मिले, 5,000 का लगा दे यार। 5,000 का, 5,000 का साढ़े लगा पाँच का दे अगर आपने नदीम भाई। बोले होते तो फिर मैं। 5,000 का लगा देते नदीम भाई, इसमें किसी को कलर वगैरह चाहिए, कलर वगैरह अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास अवेलेबल है। चूल्हे नदीम में मेरे पास आए हुए हैं नदीम भाई, चूल्हे 70 से 80 केजी वजन बर्दाश्त करते हैं, लोग गैस से भी काम करते हैं। एम्बोज मॉडल है, सालों में गैला गिरती है, गीला कपड़ा मारो सफाई आसानी से हो जाती है। 70 केजी से ज्यादा वजन बर्दाश्त करेगा। जबरदस्त हो गया, बता दो, चैलेंज है तो बता दो। प्रूफ हारून नदीम भाई आज भाई, चैलेंज पे चैलेंज मैं दे रहे प्रूफ के साथ नदीम भाई आता हूँ, हैं। मुंह की जबरदस्त। नहीं। प्रूफ आपके सामने लाइव डेमो दूंगा। आपके सामने है, लाइव डेमो दूंगा नदीम भाई, बल्कि लाइव। ये तो 80 से भी ऊपर है यार। आजकल नदीम भाई डाइट पे हूँ, 80 पे आ गया हूँ। 80 पे आ गया है भाई। 80 पे आ गया हूँ नदीम भाई। किसी अच्छा, को चाहिए नदीम भाई, सिर्फ और सिर्फ 10,000 भी नहीं नदीम भाई, 9,000 का लगा दे नदीम भाई। 9,000 का कोई लगा दिया नदीम भाई। भाई कम प्राइस में सबसे बेस्ट चूल्हे ये है नदीम भाई। ओके हो गया। किसको सबसे बेस्ट चूल्हे चाहिए, उसका मेरा रफ इस्तेमाल है, मेरा एहतियात वगैरह नहीं है, तो फिर ये लो। हैवी ड्यूटी। देगी बर्नर है, 120 से ऊपर केजी वजन बर्दाश्त करता है, स्क्रैच प्रूफ है, KGM कंपनी का है। इसका जो है ना नदीम भाई, ये बटन भी स्टील यार है, ये भी स्टील है। 90% चूल्हे चेक कर लो, ये किसी का भी स्टील का नहीं है, इसका अच्छा, ये स्टील का आ रहा है। जबरदस्त ठीक हो है गया। नदीम भाई, सपोर्ट है, बटन वगैरह खराब नहीं होते। किसी को चाहिए नदीम भाई 15,000 रुपये में आपको मिलेगा, ठीक है ना। ओके। किसी को इससे और भी शीशे में, जैसे में मेरे पास शीशे अवेलेबल है, शीशा सबसे हैवी ड्यूटी शीशा चाहिए ना, तो मेरे पास ये वाला अवेलेबल है, लेट फ्लेम कंपनी का ओरिजिनल तुर्की का है नदीम भाई। सही। इसके जो वजन है नदीम भाई 101 से, ये आप खुद वजन कर लो कि आप व्यूअर्स को बता दो कितना वजन होगा। ये तो आधा किलो से ज्यादा है। आधा किलो से ज्यादा है नदीम भाई, ओके। कम से कम 1 किलो तो कम से कम होगा नदीम आधा भाई। किलो से ज्यादा है, किलो से कम लग रहा है मुझे। नदीम भाई ये चेक, उसके बटन भी स्टील आती है, टेम्पर ग्लास है, 55% गैस की सेविंग करते हैं, लो गैस पे काम करते हैं नदीम भाई। सबसे हैवी ड्यूटी वाला चूल्हा, इस तरह का सबसे बड़ा है, इस तरह में बड़ा सबसे साइज है, 12 mm का शीशा है। किसी को चाहिए 18,500 में आपको मिलेगा नदीम। टूटेगा तो नहीं ना ये गिलास? कोई फर्क भी नहीं होगा नदीम भाई। हीट प्रूफ है। जिसने नदीम भाई जो मार्बल को कहते हैं नदीम भाई, जो ग्रेनाइट मार्बल होते हैं, कौन से मार्बल होते हैं, अगर वो किसने लगाए हो तो उसके लिए सबसे बेस्ट, सबसे बेस्ट सबसे है। बेस्ट है नदीम अच्छा भाई। वीवर, ये वाला कितने का मिलेगा? 18,500 रुपये में नदीम भाई। 18,500 का, लेकिन 500 का पता है मुझे बहुत बुरे लगते हैं। अच्छा 18,000 का लगा दूं नदीम भाई, 18,000 का 18,000 लगा दिया। अच्छा वीवर, अच्छा इसके बाद अगर आपको वो चाहिए ओवन, तो ये जी पावर का ओवन भी आपके पास मौजूद है। अगर आपको चाहिए ये वाला ओवन, तो ये सीको का भी मौजूद है। बड़े से बड़ा, छोटे से छोटा ओवन, नदीम भाई, सब आपको मिलेगा। जो कस्टमर मांग रहे थे ना मुझे कि बेकिंग भी करे और गर्म भी करे, ओके। 3 in 1,
मेरे पास आ चुका है 30 लीटर में। अच्छा ये वाला, गर्म भी करते हैं, पकाता भी है, बेकिंग भी करते हैं, डायमेंशन 4। अच्छा 2 in 1। ये 30 लीटर और 25 लीटर 2 साइज में अवेलेबल है। किसको ये चाहिए आपके उसको मिलेगा नदीम भाई 35,000 रुपए में। ओके, किसको छोटा सा चाहिए 30 में मिलेगा। स्क्रीनशॉट ले लें भाई, क्योंकि ये आम चीज़ नहीं है। और जिस रेट पे आपको ये वाला बाइक देगा, आपको पूरी मार्केट से नहीं मिलेगा। बाइक के पास बहुत कुछ है। ये जी पावर का जूसर मशीन आपको नज़र आ रहा है ना, ये भी इंतहाई कमाल का है। ये सारे जूसर मशीन, माल्टा जूसर, केटल, थर्मास, और ये मेरी पसंद की जूसर मशीन है। अगर आपने ये ले लिया तो आपकी ज़िंदगी आराम से रहेगी, क्योंकि अगर इसका मोटर ख़राब हो जाए, इसकी बॉडी टूट जाए, जग टूट जाए, जो भी टूट जाए, आपको मिलेगा मार्केट से। ये मेहरान गाड़ी है। नदीम भाई अगर आपको मेरे दो चीजें कम चेक कर रही है, टाइम शार्ट है हमारे पास, शाम का टाइम में दिखाए दुकान सुबह हो जाएगी नदीम भाई। ओके, दूसरी बात जो है ना, अगर कोई चीज आपको चाहिए ना, स्क्रीनशॉट भी जो चीज भी चाहिए स्क्रीनशॉट भी जो अल्हम्दुलिल्लाह आपको मिल जाएगी। जो रेट मैं बताऊंगा इंशाल्लाह कारखाना मार्केट आज पाकिस्तान को मैं चाहिए कोई रेट ऐसा देकर तो दिखाई नहीं। ओके। अच्छा वीवर भाई का कहना है आसान, मैं बताता हूँ आसान करके। भाई कह रहा है कि कारखानों में आपको जो भी चाहिए, जहां से भी आपने कोई चीज़ देख ली है, चाहे वो बाइक की वीडियो ना हो, किसी और की हो, आपको वो चीज़ मिलेगी। मुझे सिर्फ स्क्रीनशॉट भिजवा दो, बिल्कुल नदीम भाई। सब आपको अवेलेबल होगा, क्योंकि भाई के पास सब मौजूद है। डिलीवरी आल पाकिस्तान मौजूद और है। पाकिस्तान में अपना नंबर दोबारा बता दो। हमारा जो व्हाट्सएप का नंबर है 033 966 93 22 हमारा व्हाट्सएप का नंबर है। खान इलेक्ट्रॉनिक्स, ब्लॉक बी, पिरान मार्केट, कारखाना बाजार, पेशावर। इजाजत चाहते हैं, तब तक के लिए बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह अगली वीडियो में दोबारा मिलते हैं, नई वीडियो नए चैलेंज के साथ। सलाम।